हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका फिर से हमारे ऑल इन वन सॉल्यूशन चैनल पे। आज की इस वीडियो में देखेंगे दोस्तों हम जो हमारी CRT टीवी है इसके अंदर जो हमारा डिस्प्ले चित्र दिख रहा है लेकिन इसमें से साउंड नहीं आ रहा है। तो इसका आज यही प्रॉब्लम है कि ये साउंड को प्रॉब्लम किस तरह से ठीक करें, और ऐसा अगर प्रॉब्लम आए तो इसका सोल्यूशन क्या है, आज की इस वीडियो में दोस्तों हम यही देखेंगे। तो बने रहिए दोस्तों हमारे साथ में। तो अभी मैं आपको पूरा स्टेप बाय स्टेप बताऊँगा जानकारी कि इसे किस तरह से रिपेयर करना है और कौन से वोल्टेज कितने वोल्टेज होनी चाहिए हमारे IC के लिए। तो दोस्तों अभी शुरू करते हैं हम। सबसे पहले तो इसे ओपन कर लेता हूँ। और दोस्तों आज की जो इस वीडियो में थोड़ी प्रॉब्लम आ सकती है क्योंकि जो हमारे ऑल इन वन सॉल्यूशन के कैमरा मैन है वो अभी है नहीं, तो मुझे खुद को इसकी जो शूटिंग निकालना पड़ेगा और उसके बाद में खुद को ही रिपेयर करना पड़ेगा। इसलिए आप आज के दिन दोस्तों एडजस्ट कर लीजिए। लेकिन जो वीडियो डाला मैंने उसके अंदर का जो प्रॉब्लम है वो इसका डिस्प्ले का था, यानी कि पूरा बंद था, तो उसके ऊपर मैंने डाला था। लेकिन आज है इसके अंदर डिस्प्ले तो ओके, लेकिन साउंड का प्रॉब्लम आ रहा है। तो दोस्तों अभी मैं इसे पहले ओपन कर लेता हूँ और बाद में आपको इसके अंदर घंटा देखिए। दोस्तों मैंने टीवी को ओपन कर लिया है और यहाँ पर देखिए इस साइड में हमारा स्पीकर लगा है और इस साइड में स्पीकर लगा है। और यह ओनिडा कंपनी की टीवी है, तो इसके लिए जो हमारा बीच में मतलब जो हमारा मॉडल था KY थंडर, ये उसके बाद का मॉडल है। तो सबसे पहले दोस्तों हम स्पीकर जो है इसकी देखिए, ये इसके ऊपर पानी गिरने से इसकी हालत पूरी तरह से ख़राब हो गई। और यहाँ पर देख भी सकते हैं आप जो हमारा ये स्पीकर, इसका पर्दा फटा हुआ है, एक साइड का अच्छा है। तो इसको भी मैं आपको ओपन करके बताता हूँ। दोस्तों मैंने इसकी जो स्पीकर है वो ओपन कर लिया है। इसके अंदर चूहों ने काफ़ी प्रॉब्लम करके रखा है और ये जो है इसके अंदर कचरा वगैरह भी है, देखिए स्पॉइल। और ये हमारा स्पीकर है कुछ इस प्रकार का, देखिए पूरा चूहों ने इसका जो पर्दा है वो खा लिया है। और इस साइड का दोस्तों अच्छा ही दिख रहा है मुझे स्पीकर, लेकिन इसको भी अभी हम कंटिन्यूटी भी चेक कर लेते हैं इसके अंदर से जो हमारी रीडिंग है वो आ रही है नहीं। तो सबसे पहले दोस्तों हम जो हमारा मल्टीमीटर है, अगर आपके पास में एनालॉग मल्टीमीटर है तो उसके अंदर जो हमारी सुई है ये एनालॉग मल्टीमीटर है। तो यहाँ से देखिए एक हमें ग्राउंड कर लेना है अगर आपके पास में एनालॉग है तो। और यहाँ से जो है हमारी कंटिन्यूटी ये देखिए ऊपर साइड में, या नहीं तो ये नीचे 1M लिखा है या 10 के, ये दोनों के ऊपर भी आप कंटिन्यूटी चेक कर सकते हैं। और यहाँ पर देखिए डिजिटल मल्टीमीटर है, अगर आपके पास ये है तो आपको सिंपली ये जो डायोड वाला निशान है यहाँ पर कंटिन्यूटी सेट कर दीजिए कुछ इस प्रकार से। जो हमारे बैक साइड का हिस्सा है वो 10,000 पे आना चाहिए। और जैसे दोस्तों हम ये जो है रेड जो हमारे प्रॉक्स रहे थे, ये रेड प्रॉक्स और ये ब्लैक प्रॉक्स, जैसे हम इसको टच करते हैं तो मशीन में देखिए ये रीडिंग आती है और बीप की आवाज़ आती है। तो ऐसे हम इसको भी लगाकर चेक करते हैं। वीडियो में दोस्तों बहुत ही प्रॉब्लम आ रहा है, तो देखिए अब मैं इसको चेक करता हूँ। तो यहाँ पर रीडिंग नहीं आ रही है। तो देखिए दोस्तों मैंने मेरे पास का जो हमारी CRT टीवी इसका ये स्पीकर ख़राब था। अभी मैंने इसमें जो CRT टीवी का स्पीकर है वही लगाया और इसके अंदर जो इसके कनेक्शन थे देखिए इस प्रकार से आए, तो यही मैंने लगाया। और जब भी आप अगर स्पीकर मतलब आपका ख़राब हो जाए, अगर आप टेस्टिंग करेंगे मतलब चेक करेंगे कि अपना जो स्पीकर है वो सही में ख़राब है या नहीं, तो आप इसी प्रकार का स्पीकर लगाइए, इस प्रकार का नहीं तो इस प्रकार का। तो इसके साइड का जो बैक साइड में देखिए दोस्तों यहाँ पर हमारा मैग्नेट रहता है, इसके ऊपर कवर रहता है, तो ये मैग्नेट नहीं बनाता देखिए, तो ये चिपकता नहीं इसको, जो हमारे नट वगैरह कुछ भी लोहे की चीज़ें चिपकती नहीं। इस प्रकार का स्पीकर जो है ये देखिए मेरे पास में दूसरा है ये ब्लैक कलर का, तो इस प्रकार का आपको नहीं लगाना है दोस्तों। ये देखिए ब्लैक कलर का इसका मैग्नेट है और इसके पीछे देखिए जो हमारा लोहे की कोई भी चीज़ है वो चिपक रही है, तो इस प्रकार का नहीं लगाना है। क्योंकि अगर आप इस प्रकार का लगाएंगे ब्लैक कलर का तो जो आपका डिस्प्ले है सामने उसके अंदर प्रॉब्लम आता है, मतलब हमारे जितने भी कलर वो खींच लेता है और इसमें आपका दूसरा प्रॉब्लम आ सकता है। तो कभी भी आप इसी प्रकार का स्पीकर यूज़ करके लगाइए। तो अभी दोस्तों मैंने इसे लगा लिया है। अभी इसके अंदर मैं वापस से जो हमारा इनपुट है ऑडियो वीडियो का डिश का, तो इसे इनपुट दे देता हूँ और बाद में जो हमारी CRT टीवी है वो चालू कर लेता हूँ और चेक करता हूँ कि आवाज़ हमारा साउंड है उसका प्रॉब्लम सॉल्व हुआ है नहीं। अगर नहीं आया तो हम ये जो हमारी साउंड आई सी की तो हम इसे चेक करेंगे और बाद में इसे चेंज कर डालेंगे। तो सबसे पहले मैं इसे चालू कर लेता हूँ।
देखिए दोस्तों, जो मैंने इसके अंदर पुराना स्पीकर लगाया था मेरे पास का, ये बिल्कुल ही वर्क कर रहा है। यानी कि जो हमारा प्रॉब्लम था वो इस स्पीकर में था और ये वाले स्पीकर में था। तो अभी मैं आपको साउंड मतलब अभी देखिए कुछ इसमें खर खर की आवाज़ आ रही और ये वाइब्रेट भी हो रहा है। तो मैं इसे अभी साउंड बढ़ा के बताता हूँ जो हमारा रिसीवर का है। देख सकते हैं आप दोस्तों, जो हमारा साउंड का प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो गया है। अगर ऐसा प्रॉब्लम अगर आपके टीवी में भी है तो दोस्तों आप इसी स्पीकर का यूज़ कीजिए चेक करने के लिए, मैंने ऑलरेडी बताया हुआ है। तो आप ब्लैक मैग्नेट का यूज़ ना कीजिए। और यहाँ पर ये जो हमारी स्क्रीन है उसके अंदर बहुत प्रॉब्लम आता है अगर आप ब्लैक मैग्नेट वाला स्पीकर लगाएंगे। दोस्तों देखिए, मैंने अभी ये स्पीकर निकाल लिया है और इसके बाद में मैंने इसकी जगह पर ये स्पीकर लगाया। और यहाँ पर देखिए ये सनवॉइस कंपनी का स्पीकर है और ये दोनों भी 24 वाट के है दोस्तों। और ये देखिए दोस्तों, ये 15 वाट का है और ये जो हमारे 24 वाट के, यानी कि हमारा जो साउंड है इससे काफ़ी अच्छा आएगा इस सनवॉइस कंपनी का यूज़ करते हुए। और यहाँ पर देखिए ये वो 8 ओम का है। तो दोस्तों इसे आपको देखिए कुछ इस तरह से लगाना है। आप कोई भी टीवी देखेंगे अभी ये जो मेरे पास में टीवी ओनिडा, तो इसके अंदर ये बहुत ही आसानी से लग जाता है। तो कुछ इस तरह से देखिए, एक जो हमारा पॉइंट है यहाँ पे लग जाता है और एक यहाँ पे लग जाता है। और ये सनसुई जो मेरे पास में सनसुई की टीवी थी उसमें ये जो है ये उसमें की स्पीकर है, ये उसके लिए मैंने लाए थे। लेकिन अभी फ़िलहाल में मैंने उसका काम रोक दिया। अभी सबसे पहले तो मैं इसके अंदर लगा लेता हूँ। तो इसके जो है मैं आपको पहले स्पीकर किस तरह से लगाने हैं, अगर ऐसा सर्कल में अगर आपका स्पीकर रहा है तो आप इसे भी लगा सकते हैं। इसे किस तरह से लगाना है वो भी बता दूँ, बहुत ईजी ट्रिक है। सबसे पहले तो मैं लगा लेता हूँ। तो देख सकते हैं आप दोस्तों, मैंने कुछ इस प्रकार से लगा लिया है। तो आप जो ये ओनिडा की कंपनी जो हमारे पास में ओनिडा कंपनी की CRT टीवी है, तो यहाँ पर देखिए इस प्रकार के खाँचे बने रहे थे। तो आप यहाँ पर भी लगा सकते हो और एक देखिए स्क्रू यहाँ पर भी। अगर आपको ऊपर साइड लगाने हैं तो यहाँ पर देखिए इस तरह से एडजस्टमेंट दी रही थी कि अगर आपका ये जो स्पीकर खराब हो जाए सर्कल का, तो आप इसके अंदर इस प्रकार का भी स्पीकर लगा सकते हैं और जो हमारा साउंड है उसमें साउंड में कुछ भी प्रॉब्लम नहीं आता है। तो अभी मैंने इसे लगा लिया है दोस्तों। तो ये तो हो गया हमारे साउंड का प्रॉब्लम। अगर ऐसा प्रॉब्लम अगर आपकी CRT टीवी में भी है तो सबसे पहले देखिए आपको टीवी को ओपन नहीं करना है। सबसे पहले तो आप इस केबल का देखिए कुछ इस प्रकार से केबल चेक कर लीजिए। कभी कभार क्या होता है केबल कट जाते हैं या चूहे से काट डालते हैं तो उसके कारण भी साउंड का इशू आता है। तो आप इस साइड से और जो हमारे रिसीवर का बॉक्स है उसके बैक साइड में भी है लगे, वहाँ से दोनों साइड से चेक कर लीजिए वो प्रॉपर तरीके से लगे या नहीं। अगर लगे है तो अच्छे से उसको चेक कर लीजिए। अगर ये दोनों में से एक भी पिन अच्छी रहे तो हमारे साउंड आ जाता है टीवी में। और ये सब अगर अच्छा है, ये सब अच्छा रहेगा तभी आप, अगर आप कंफर्म हो कि ये सब अच्छा है, ये जो हमारी केबल है ये 3 पिन सॉकेट ये अच्छा है, तो तभी जाकर आप टीवी ओपन कीजिए। और सबसे पहले टीवी ओपन करने के बाद में इसके जो वायर है इसे भी चेक कर लीजिए कि ये हमारे लगे या नहीं। तो यहाँ पर देखिए इस टाइप से सीख रही थी, ये स्पीकर की सीख है, ये कैपेसिटर के बाजू में, और ये IC है पे साउंड की। तो इसे चेक कर लीजिए लगे या नहीं। वैसे तो ये खुद ब खुद निकलती तो नहीं क्योंकि बहुत टाइट रहती है। और इस टाइप से भी आप देख सकते हैं। बाद में आप इसे भी चेक कर सकते हैं मल्टीमीटर के थ्रू कंटिन्यूटी की मदद से, या अगर आपके पास में मीटर नहीं है तो आप सेल लगा कर भी इसे चेक कर सकते हैं। कोई भी बैटरी 2 वोल्ट की 5 वोल्ट की, या हमारे जो रिमोट का सेल है उसे भी लगाकर चेक कर सकते हैं। इसके अंदर आवाज़ आ जाता है। तो दोस्तों देखिए कुछ इस प्रकार ये ट्रिक्स थे। अगर अपने जो CRT टीवी के अगर साउंड में प्रॉब्लम है तो इस प्रकार का वैसे इन टिप्स का, अगर आप इन टिप्स को फॉलो करते हैं तो आपकी जो टीवी का साउंड का प्रॉब्लम दूर हो जाता है। अगर आपको कुछ प्रॉब्लम आती है और तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं। तो दोस्तों अभी मैं इसे टीवी को वापस से चालू कर लेता और बाद में आपको बता दूँ साउंड जो हमारा ये साउंड का जो प्रॉब्लम वो दूर हुआ है नहीं। अभी हम चेक कर लेते हैं। अभी टीवी को भी मैं ऑन कर लेता हूँ। दोस्तों मैंने अभी जो टीवी हमारी CRT टीवी से ऑन कर लिया है, आप देख सकते हैं। जी ऐसे हैं जो नापतोल के साथ जुड़कर अपने किचन को ऑर्गेनाइज कर सकते हैं। जो आंकड़ा घटकर 381 का हो गया है। बड़ी कैंसर यहाँ पर आपको दिए जा रहे हैं। गोल्ड डब्बा मतलब तो गाइस देख सकते हैं आप जो हमारी टीवी है वो बिल्कुल वर्क कर रही है और जो हमारे स्पीकर है वो भी चालू हो गए हैं। डिस्काउंट के साथ खरीदारी कर रहे हैं 69% का। तो अभी जो स्पीकर हमारे अच्छी तरह से प्रॉपर तरीके से वर्क कर रहे हैं और अच्छी तरह का जो साउंड है वो हमें आ रहा है। और जो पहले के स्पीकर थे कुछ उस प्रकार का, अभी भी साउंड उस प्रकार का ही है। तो देखिए मैं अभी आपको वापस से चालू करके बता दूँ। जब हम 43 पीसेस ला रहे हैं ना, एक्चुअली यही होता है कि इसका बहुत जरूर होता है, क्योंकि किचन में आप कभी भी देख लीजिए डब्बों की कमी पड़ती ही पड़ती है। एंड और जो हमारे दोनों भी स्पीकर है दोस्तों, दोनों भी स्पीकर चालू हो गए हैं।
है, चीनी है, कितनी सारी चीजें होती है राशन की जो हम स्टोर करना पसंद करते हैं, लेकिन उनको प्लास्टिक के डब्बों से में स्टोर करने से अच्छा है हाई ग्रेड स्टेनलेस स्टील के डब्बों में स्टोर करें, जिसका लिड आपको मिले, जिसमें मॉइस्चर ना जाए। 1999 रुपए की कीमत, इसलिए 69% का डिस्काउंट है। भाई आप इतनी इन्वेस्टमेंट नहीं कर रहे जितनी बचत कर रहे हैं, 4,500। दोस्तों अभी मैं इसे फटाफट जो हमारा कवर था उसे मैं असेंबल कर लेता हूँ, बैक कवर को लगा लेता और बाद में आपको उसको फिर से दोस्तों देख सकते हैं आप जो मैंने CRT टीवी से लाइन देकर चालू कर लिया है। और अभी देखते हैं इसका जो साउंड का प्रॉब्लम है वो दूर हुआ है या नहीं। ये सारे बर्तन में आप क्या करेंगे, कैसे रखेंगे, तो इस तरीके से एक के ऊपर एक स्टैक करके इसे रख सकते हैं। और सबसे कमाल की बात है, त्योहारों के टाइम पर अगर आपको ज्यादा बर्तनों की जरूरत पड़ती है, आम जिंदगी में नहीं पड़ती है, देखिए दोस्तों करके इस तरीके से एक के अंदर एक रख सकते हैं। किचन में जगह बचने वाली है। और जब भी सोनल ताने नागपुर पर आते हैं ना, बेहतर डील्स के साथ आते हैं, 69% का बड़ा डिस्काउंट। अभी दोस्तों जिसका साउंड का प्रॉब्लम था वो बिल्कुल ही ओके हो गया है। और बजाज समय निकलता चला जा रहा है। 198 स्टॉक्स आप देख लीजिए, अभी तक 275 थे, अभी 198 ही बचे हैं। क्यों टाइम भी निकल रहा है, स्टॉक्स भी निकल रहे हैं, क्योंकि हम आपको यही कहना चाह रहे हैं, होती है। दोस्तों देखिए आप भी कुछ इस प्रकार से घर पर ही टीवी रिपेयर कर सकते हैं। अगर ये नॉर्मल फॉल्ट अगर आपकी टीवी में है तो, साउंड का प्रॉब्लम अगर ऐसा आया है तो। अगर दोस्तों आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ हमारी वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकॉन को प्रेस कर दीजिए और ऑल पर सेट कर दीजिए, ताकि मैं जब भी कोई नई वीडियो अपलोड करूंगा तो सबसे पहले आपके पास बिना रुकावट के साथ पहुंचे। दोस्तों आज के लिए इतने, मिलते हैं अगली वीडियो में।